हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक आयुर्वेदिक चूर्ण। जिस भाई को बहुत ही ज़्यादा खांसी से परेशानी हो, किसी भी दवाई से आराम नहीं आ रहा हो, तो एक बार ये चूर्ण ज़रूर ट्राई करके देखिए। अपना डाबर कंपनी का आता है सीतोफलादी चूर्ण। ये भाई गर्म पानी से या शहद में मिला के इसको लेते हैं। रात को 1 चम्मच लेके सो जाओ, गारंटी से जैसी मर्जी खांसी हो उसमें आराम करेगा। बच्चा, बड़ा, बूढ़ा कोई भी ले सकता है। ये आता है, ये आसानी से आपको मिल भी जाएगा। सीतोफलादी चूर्ण मार्केट में सब जगह अवेलेबल है भाई। डाबर कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है।